हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम पढ़ेंगे चैप्टर फर्स्ट B.st Ch बुक इन नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। चैप्टर के अंदर इम्पोर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन। तो पहला पॉइंट है इसका ग्रोथ इन साइज़। ग्रोथ इन साइज़ का मतलब है कि जब एक बिज़नेस जो ऑर्गेनाइजेशन बड़ा होता है तो उसमें काम करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है। लोगों का, इंडिविजुअल्स का जो बिज़नेस के ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको अचीव करना डिफ़िकल्ट होता है। तो एक कोऑर्डिनेशन अगर होगा उस बिज़नेस के अंदर तो वो ठीक से काम कर पाएंगे और वो जो उनके गोल्स हैं उनको वो अचीव कर पाएंगे। तो सबसे पहला पॉइंट यही है, ग्रोथ इन साइज। देन आता है फंक्शनल डिफरेंशिएशन। इसका मतलब होता है जैसे कि अलग अलग डिफरेंट डिपार्टमेंट होते हैं, सेक्शंस होते हैं, डिविज़न्स होते हैं, और जो डिपार्टमेंट होते हैं वो अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर सके, इसलिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जिससे कि जो अगर कोऑर्डिनेशन होगा तो बहुत सारे डिपार्टमेंट, सेक्शंस एक दूसरे के साथ ठीक से काम कर पाएंगे, इंटर रिलेट कर पाएंगे, इंटरलिंक्ड हो पाएंगे। एंड देन आता है स्पेशलाइजेशन। स्पेशलाइजेशन का मतलब होता है कि अगर उसके अंदर एक्सपर्ट्स लोग हुए तो वो क्वालिफाइड पीपल हुए तो वो राइट डिसीज़न ले पाएंगे, राइट टाइम पे, मतलब राइट डायरेक्शन बता पाएंगे दूसरे लोगों को, जो दूसरे वर्कर्स होंगे, जिससे कि कोई कंफ्यूजन ना रहे बिज़नेस में और सब लोग एक कॉमन गोल को अचीव कर सकें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। प्लीज़ लाइक माई वीडियो, शेयर माई वीडियो, सब्सक्राइब माई वीडियो। थैंक यू दोस्तों।